गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सेंचुर। गाइस, आज हम बजट में पीसी बिल्ड करेंगे। अगर आप भी बजट में पीसी बिल्ड करना चाहते हैं ना गाइस, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस पीसी में हम 6 कोर 12 थ्रेड के साथ AMD के Vega 7 ग्राफिक्स यूज़ करेंगे। 8 GB रैम हमने यूज़ करी है, 500 GB SATA SSD। गाइस, हमने इसमें NVMe ड्राइव अभी नहीं यूज़ करी है, लेकिन कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम चलो हम वो भी ऐड कर लेंगे। इस पीसी का कुल बजट है 35,000 रुपये। ओके, तो चलो शुरू करते हैं। वाल इस पीसी में ना बेसिक गेमिंग 60 FPS पर कर सकते हो। साथ ही एडिटिंग प्रोडक्टिविटी में भी ये पीसी आपको पूरा साथ देगा, वो भी लिमिटेड बजट में। गाइस, अगर बाद में आप इसमें ग्राफिक कार्ड्स भी लगाना चाहते हो वो भी लगा सकते हैं, लेकिन हमारा बजट अभी फ़िलहाल 35,000 रुपये है। तो चलो, इस छोटी मोटी अनबॉक्सिंग है, देख ली इस वीडियो में। हमने इसमें कूलर मास्टर की 550 वाट की ब्रॉन्ज पावर सप्लाई यूज़ करी है। प्रोसेसर आपको पता ही है हमारा Ryzen 5 5600G। और मदरबोर्ड गाइस हमने सबसे बढ़िया यूज़ किया है B550 MSI की तरफ से आने वाला Pro VDH वाईफाई। ओके, ये वाईफाई मदरबोर्ड है, ब्लूटूथ के साथ है और तमाम वो सारे फीचर हैं जो इसमें होने चाहिए आज के टाइम पे। Gen 3 Gen 4 आप NVMe ड्राइव यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा ना तो प्लीज़ लाइक कर देना। हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बेंचमार्क भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। ओके, थैंक यू सो मच गाइस, आप वीडियो को एंजॉय करो। हैव अ गुड डे।